हेलो रीडर्स, वेलकम टू नॉलेज सोर्स विथ प्रियंका। आज पैब्लो नेरुडा के 20 लव पोएम्स एंड ए सॉन्ग ऑफ डेस्पेयर पोएट्री कलेक्शन का एक पोएम टुनाइट आई कैन राइट के बारे में डिस्कस करूँगी। इट्स द लास्ट पोएम इन दिस पोएट्री कलेक्शन। बिफोर गोइंग टू द टेक्स्ट, लेट्स नो सम फैक्ट्स अबाउट पैब्लो नेरुडा. He won Nobel Prize in Literature in 1971. He was a Chilean poet. He was best known for his surrealistic poetry. 20 Love Poems and a Song of Despair is his collection of love poems which was published in 1924, and the writer wrote it when he was 19 years old. The poem is about Neruda's personal experience as a lover. Readers, you have the text. I am explaining the lines. The first line of the poem is the title. Tonight I can write the saddest lines. Pablo Neruda, in the first line of the stanza, represents the state of mind of a heartbroken lover. एक heartbroken lover का state of mind कैसा होता है उसके बारे में उन्होंने बताया है. The lovers are parted away and lost their love. जब कोई भी वजह से दोनों लवर और बिलवेड अलग हो जाते हैं तो उनका स्टेट ऑफ माइंड दुख से भर जाता है. उनको कुछ अच्छा नहीं लगता है. जैसे तैसे करके दिन को गुजर लेते हैं. पर जब रात होती है, द अर्थ बिकम्स साइलेंट. देयर इज नाइदर ट्विटरिंग ऑफ बर्ड्स नॉट द साउंड ऑफ द स्कूल बस और एनी अदर व्हीकल्स और एनी साउंड. में तो ये सब चीज़ होता है, ये सब साउंड, ये सब होता है, मगर रात को ये धरित्री एकदम शांत हो जाती है. जब रात हो जाती है सब रेस्ट करते हैं, लेकिन जो हार्ट ब्रोकन लवर है उनको नींद नहीं आता. वो अकेले हो जाते हैं. अकेले होने के वजह से उनका माइंड जो होता है पास्ट के जो हैप्पी डेज होता है उनमें खो जाता है. जब कोई हार्ट ब्रोकन लवर एंडलेस स्काई के अंडर बैठ जाता है तो उनको उनका पास्ट हैप्पी डेज याद आ जाता है. और वो जब वो दिन में खो जाता है तो उनका माइंड जो होता है वो अपसेट हो जाता है. द हार्ट ब्रोकन लवर्स लॉन्ग फॉर दैट हैप्पीनेस. वो हैप्पीनेस वो ढूंढते हैं. सभी हार्ट ब्रोकन लवर के साथ ऐसा होता है. In this poem, the poet laments the loss of his beloved. In the first stanza of the poem, the poet declares that the night is appropriate to lament for his lost love. पैब्लो नेरुडा के जो इमोशन है, फीलिंग्स है, वो उनके राइटिंग के द्वारा बताना चाहते. सो द फर्स्ट लाइन इज टुनाइट आई कैन राइट द सैडेस्ट लाइन्स. फर्स्ट स्टैंजा में पैब्लो नेरुडा ने नेचर को यूज किया है और नेचर के एलिमेंट जैसे स्टार, स्काई, नाइट, ये सब को यूज किए हैं. As we know, nature is part and parcel of our life. Everybody like to make love on the lap of nature. मतलब सब जितने भी प्रेमियां हैं वो नेचर में ज़्यादा टाइम स्पेंड करने चाहते हैं. उनके जो खुशियों का मोमेंट होता है उनको वो नेचर के साथ एंजॉय करना चाहते हैं. कई बार ऐसा होता है कुछ प्रेमियों ने उनके प्रेमिका को नेचर के एलिमेंट के साथ तुलना करते हैं. जैसे द डैजलिंग स्टार्स आर कंपेयर टू द ग्लोइंग बॉडी ऑफ द बिलवेड. फेस ऑफ द बिलवेड आर कंपेयर्ड विथ द मून. द लवर्स. Nature is the eyewitness of love of the lovers. Nature is the eyewitness of love of the lovers. In the first stanza, the poet uses the images of stars, sky, the night, wind. In the second stanza, the poet speaks about the romance they both met together. Here, the poet depicts their passionate act. Here, the night becomes an objective correlative for the poet. ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का मतलब है अगर प्रेजेंट के कोई सिचुएशन आपको आपके पास्ट की याद दिला रही है, मतलब अगर
प्रेजेंट के कोई ऐसे सिचुएशन है जो आपके साथ पास्ट में हुआ था और प्रेजेंट में वही पास्ट के चीज़ आपको याद आ रही है, तो वो हुई ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव। आपने ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव के बारे में पहले से सुना होगा। हैमलेट में टी.एस. एलियट ने यूज़ किया था इन क्रिटिसिज्म। हैमलेट लैक्स ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव। पोएट बता रहे हैं आज के रात जैसे वो उनके बिलवर्ड को कभी रात में अपने बाहू में लेते थे और उनके साथ प्यार करते थे। उनके पास रात है मगर उनके बिलवर्ड नहीं है। वो उनके बिलवर्ड को बहुत मिस करते हैं और वो जो चीज़ पास्ट में किए थे दोनों ने मिलकर, वही चीज़ उनके माइंड में आ रही है। The night is same, but the situation is different. During those nights, the lover was holding her beloved passionately in his arms, kissed her frequently under the calmness of the night, under the endless sky. The poet depicts that it's her great still eyes which made him captivated towards her. बोलते हैं उनके बिलवर्ड के जो दोनों आँखें हैं वो उनको अपने तरफ खींच लेता था। Her eyes trapped him in her love. Now the poet has lost her completely. The poet can't think her and feel now because they are departed. Without her, the immense night seems more immense for him. अगर कोई लोग टेंशन में होता है या स्ट्रेस में होता है या सैडनेस में होता है, अगर वो रात को नहीं सोता है और रात में बैठता है तो उनको रात बहुत लंबी लगती है। वैसे पोएट को भी रात उनके बिलवर्ड के बिना बहुत लंबी लग रही है। दिस काइंड ऑफ फीलिंग ड्यू टू हर एब्सेंस nurtures the verse in the soul of the poet. Verse falls to the soul like dew to the pasture. The soul of the poet is not ready to accept the bitter truth that he has lost her. पोएट ने उनके बिलवर्ड को खो दिया है, लेकिन उनका जो सोल है वो ये चीज़ को नहीं मानता है कि वो खो गई है। He searches her face everywhere. His heart beats for her rapidly. The environment is same. That is the same night, same trees, but the love birds are changed. दोनों अलग हो जाने के बावजूद भी वही रात, वही ट्रीज, सब कुछ है, मगर वो दोनों ने सेपरेट हो चुके हैं। पोएट्स वॉइस ट्राइड टू फाइंड द विंड टू टच हर वर्ड्स। इन द लास्ट स्टैंजा द पोएट डिक्लेयर्स दैट नाउ हिज बिलवेड इज इन द कस्टडी ऑफ अनदर मैन। कवि के हिसाब से उनके बिलवेड के जो वॉइस है, स्वीट वॉइस, उनका ब्राइट बॉडी, इन्फिनिट आइज, वो उनका नहीं रहा, वो और किसी दूसरे इंसान का हो गया है। He comes to the conclusion that he no longer loves her, but again he says maybe he loves her. यहाँ एक चीज़ कोट कर सकते हैं, जब कोई चीज़ हमारे पास होता है तो हम उनका कदर नहीं करते और वो चीज़ जब हमसे दूर हो जाती है तो हम उनको पाने के लिए तड़पते हैं, वही चीज़ को हम मिस करते हैं। वही चीज़ पोएट के साथ भी हुआ है। The most beautiful and eternal line of this poem is that love is short, forgetting is so long. That means a glance of time is needed to fall in love, but it takes long time to forget. प्यार होने के लिए एक आँख पल का टाइम लगता है, लेकिन उसे भूलने के लिए सारी जिंदगी गुजर जाती है। यहाँ एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगी, ये सिर्फ पोएट के साथ नहीं होता है। आई थिंक इट हैपन्स विथ एवरी हार्ट ब्रोकन लवर। जो लव में फेलियर होते हैं उनको उनका प्यार भूलने के लिए उनको बहुत टाइम लग जाते हैं, जो सच्चे दिल से प्यार करते हैं। द पोएट सोल इज़ नॉट सेटिस्फाइड दैट इट हैज़ लॉस्ट हर। दिस पेन गिवन बाय हिज बिलवेड इज लास्ट पेन फॉर हिम। बोलते हैं उनके बिलवेड उनसे दूर हो जाने का जो गम है वो उनको बहुत पेन दे रहे, मतलब वो उनके लिए बहुत पेनफुल है। पोएट के स्टेटमेंट के मुताबिक शायद वो इस पोएम को कंपोज करने के बाद उनके प्यार को और याद नहीं करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है
और आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।